For Delhiites for sweltering heat wave conditions, the weather department has predicted a partly cloudy sky with the possibility of very light rain or thunder showers at some places in Delhi today. On Monday, the maximum temperature touched 41.3 degrees Celsius, 2 notches above the season's average, while the minimum temperature settled at 25.2 degrees Celsius in the national capital. So it seems like a little relief for Delhi from the heat wave conditions. The weather department has predicted a partly cloudy sky with the possibility of a very light rain or thunder showers in national capital. And if we talk about today, the temperature had dipped in national capital, and the maximum temperature on Monday touched 41.3 degrees Celsius, 2 notches above the season's average, while the minimum temperature settled at 25.2 degrees Celsius in the national capital. और इसी पर ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे सहयोगी अभिषेक राज इस वक्त फ़ोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। तो अभिषेक, देखा जाए आज दिल्ली में मौसम सुहावना हुआ है, सुबह हवाएं चल रही थी और बारिश की भी संभावना जताई जा रही है। तो कहीं ना कहीं दिल्ली वासियों को तपती हुई गर्मी से राहत मिलती हुई नजर आ रही है। देखिए, बिल्कुल पिछले काफी दिनों से जो गर्मी है उसका प्रकोप दिल्ली के आसपास और दिल्ली में खासकर से पड़ रहा था। लोगों को काफी ज्यादा परेशानी हो रही थी, लेकिन अब भी जो मौसम है वो काफी ज्यादा साफ है। ये भी आशंका लगाई जा रही है कि जो बारिश है वो हो सकती है, तेज हवाएं चल सकती हैं, और यही कारण है कि जो मौसम का जो स्पीड है, जो हवा की गति है, वो तकरीबन 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जो है वो चल रही है। और ये इंडिकेट करता है कि कहीं ना कहीं जो क्लाउड जो है वो आज देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ ये भी पॉसिबल है कि एक डिजल रेन या वेरी लाइट रेन जो है वो भी हम यहाँ पे आज देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आने वाले दिनों की बात करें, आज 2-3 दिनों की, तो आने वाले 2-3 दिनों में भी जो तेज हवाएं जो है वो चल सकती है, आंधी आ सकती है। इसके वो आसमान पे छाए रहेंगे और बारिश होने की भी संभावना है। हाईएस्ट जो तापमान तक का वो 40 डिग्री के पार रहा है, लगभग 41-42 डिग्री चला गया है। ऐसे में जो टेम्परेचर है वो बताया जा रहा है कि ये गिरेगा और ये तकरीबन 30 से 50। ऐसे में जो ह्यूमिडिटी है उसका भी ऑस्कलेशन जो है वो 27% से जो 50% के बीच में रहेगा। तो दिल्ली वासियों को कहीं ना कहीं जो पूरा एक वेदर में जो चेंज आ रहा था काफी दिनों से, जो गर्मी पड़ रही थी, उससे राहत मिलते हुए दिखाई देगी। और इसके कारण ही जो एयर क्वालिटी इंडेक्स भी है, जो थोड़ा बहुत अभी खराब होने की आशंका थी, उसमें भी सुधार होगा और बारिश जो है वो दिल्ली वालों को देखने को मिलेगी आने वाले कुछ दिनों में। जी जी बिल्कुल, तो बारिश की संभावना है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अभिषेक इस तमाम जानकारी के लिए।